मोदी है जो गारंटी देता है और वो है जो गाली देते हैं। আবাস যোজনায় দুর্নীতির অভিযোগ নিয়ে কেন্দ্র রাজ্য সংঘাত তুঙ্গে। ভোটের প্রচারে আবাসে কেন্দ্রীয় বঞ্চনার অভিযোগ তুলে সরব হয়েছে তৃণমূল কংগ্রেস। তাদের দাবি, গত দুটি অর্থবর্ষে আবাসে টাকাই পাঠায়নি কেন্দ্র। পাল্টা বিজেপি দাবি করেছে যে কেন্দ্র প্রকল্পের টাকা দিয়েছে কিন্তু 100 দিনের কাজ ও আবাস যোজনা সহ যাবতীয় কেন্দ্রীয় প্রকল্পে চরম দুর্নীতি হয়েছে। রাজ্য ঠিকমতন হিসাব দিতে না পারায় টাকা আটকে গিয়েছে। এ নিয়ে টানাপোড়েনের আবহে জলপাইগুড়ি সভা থেকে প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী জানালেন, তিনি চান প্রকল্পের টাকা রাজ্য সরকারের হাতে না দিয়ে সরাসরি প্রাপকদের ব্যাংক অ্যাকাউন্টে যাক। তার প্রশ্ন, জনতার টাকা কিভাবে আমি তৃণমূলকে লুট করতে দেব? জলপাইগুড়ির ধূপগুড়িতে আজ ছিল নরেন্দ্র মোদীর জনসভা। এ উপলক্ষে মানুষের সমাগম ছিল চোখে পড়ার মতো। সকাল থেকেই মোদীর ভাষণ শুনতে উপচে পড়েছিল মানুষ। সেই ধূপগুড়ি সভা থেকে প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী বলেন, কেন্দ্রের বিজেপি সরকার পাকা বাড়ির জন্য 30,000 কোটি টাকা পাঠিয়েছে পশ্চিমবঙ্গে। মোদীর বক্তব্য, টাকা সরাসরি প্রাপকদের ব্যাংক অ্যাকাউন্টে ঢুকুক, কিন্তু তৃণমূল বলে কেন্দ্রের টাকা আগে তাদের খাতে আসুক। এরপর জনতার উদ্দেশ্যে প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী বলেন, এবার আপনারাই বলুন জনতার টাকা কিভাবে আমি তৃণমূলকে লুট করতে দেব। প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী অভিযোগ করেন, বাংলার প্রতি ঘরে কলে জল আনার জন্য কেন্দ্র টাকা দিয়েছে, কিন্তু সে টাকাও সাধারণ মানুষের কোনো উপকারে লাগেনি। কেন্দ্রের আয়ুষ্মান ভারত প্রকল্পে 5 লক্ষ টাকা পর্যন্ত বিনামূল্যে চিকিৎসা করানো যায়, কিন্তু বাংলার সরকার তা চালু করতে দিচ্ছে না বলে অভিযোগ করেন। তৃণমূলকে বিধে প্রধানমন্ত্রী বলেন, বিজেপি সরকারের আমলে 25 কোটি মানুষ দারিদ্র্যমুক্ত হয়েছেন। 10 বছরে যা উন্নয়ন করেছে সেটা শুধুমাত্র ট্রেলার। গরিবদের কল্যাণের জন্য মোদীর যে প্রকল্প রয়েছে তাতে ব্রেক লাগিয়ে দিচ্ছে তৃণমূল সরকার। বাংলায় চা বাগানের হালও খারাপ। তৃণমূলের নেতারাও বড় বড় বাংলোতে থাকেন, অথচ চা বাগানের কর্মীদের মূল সুবিধাটুকুও দিচ্ছেন না তারা। দেখুন জলপাইগুড়ি ধূপগুড়ি সভা থেকে কি বলেছেন প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী। 24/7 मैं 2047 के लिए काम कर रहा हूं। हमने गरीब का स्वाभिमान लौटाया है, उसका गौरव बढ़ाया है और मोदी ने 10 साल में जो विकास कार्य किया है वो तो सिर्फ ट्रेलर है, ट्रेलर। दस बछोर जा होलो ओटा शुदो ट्रेलर छिलो। अभी हमें देश को बहुत आगे ले जाना है। हमें भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक ताकत बनाना है। साथियों, देश के हर गरीब का सशक्तिकरण बीजेपी सरकार की प्राथमिकता है, लेकिन गरीब कल्याण की मोदी की योजनाओं पर यहां की टीएमसी सरकार ब्रेक लगा देती है। केंद्र की बीजेपी सरकार ने गरीबों के पक्के घर के लिए लगभग 30,000 करोड़ रुपए भेजे। मोदी कहता है कि पैसा सीधे लाभार्थी के बैंक खाते में जाए, लेकिन टीएमसी कह रही है कि केंद्र का पैसा पहले उनके खाते में आए। अब आप मुझे बताइए, जनता के हक का पैसा मैं टीएमसी को कैसे लूटने दूं? साथियों, पश्चिम बंगाल की हर बहन के घर पर
नल से जल आए इसके लिए केंद्र सरकार पैसा दे रही है, लेकिन उत्तर बंगाल में नल से जल पहुंचाने वाली योजना का लाभ ठीक से नहीं मिल पा रहा। मोदी ने यहां की लाखों बहनों को मुफ्त गैस कनेक्शन दिया है। नई पीढ़ी के जो लोग अपना परिवार बसा रहे हैं उन्हें भी मैं मुफ्त गैस कनेक्शन देना चाहता हूं, लेकिन भ्रष्ट, गरीब और SC ST विरोधी TMC सरकार ये होने भी नहीं दे रही है। आयुष्मान भारत योजना से देश भर के करीब 30,000 अस्पतालों में 5 लाख रुपए तक मुफ्त इलाज मिल रहा है। TMC की गरीब विरोधी सरकार इस योजना को भी बंगाल में लागू ही नहीं होने दे रही है। साथियों, TMC की किसान विरोधी सरकार PM किसान निधि में भी रोड़े अटकाती है। विदेशों में यूरिया की जो बोरी 3,000 रुपए की मिलती है वो BJP सरकार किसानों को 300 रुपए से भी कम दाम में दे रही है, लेकिन यहां इसमें भी भ्रष्टाचार हो रहा है, किसानों को परेशान किया जा रहा है। भाइयों और बहनों, यहां के चाय बागानों की समस्या किसी से छुपी नहीं है। देश में जहां भी चाय बागान है उनमें से सबसे बुरा हाल बंगाल के चाय बागानों का है। TMC का छोटे से छोटा नेता भी बड़े बड़े बंगलों में रहता है, लेकिन चाय बागान के मेरे परिवारों को मूल सुविधाएं तक नहीं मिल रही है। TMC को सबक सिखाना बहुत जरूरी है। सबक सिखाओगे, TMC को सबक सिखाओगे, बराबर सबक सिखाओगे, मजबूती से सबक सिखाओगे। साथियों, एक एक पोलिंग बूथ में इस बार TMC की जमानत जब्त होनी चाहिए। करोगे? हर पोलिंग बूथ में। साथियों, TMC चाहती है कि उसके तोलाबाजों को, भ्रष्टाचारी नेताओं को आतंक का खुला लाइसेंस मिले, इसलिए जब केंद्र की जांच एजेंसियां आती है तो TMC उन पर हमले करती है, औरों से करवाती है। TMC कानून और संविधान को कुचलने वाली पार्टी है। आप देखिए संदेश खाली में क्या हुआ, ये पूरा देश जान चुका है। वहां माताओं बहनों के साथ कितना बड़ा अत्याचार हुआ है ये पूरे देश ने देखा है। हालात ये है कि हर मामले में यहां कोर्ट को खुद को दखल देना पड़ता है। मैं आज बंगाल की धरती से गारंटी देता हूं, ये जिन लोगों ने भ्रष्टाचार करके पैसे जमा किए हैं ना, ED ने करीब 3,000 करोड़ रुपया उनका संपत्ति और सारी चीजें अटैच करके रखी हुई है, 3,000 करोड़ रुपया। मैं एडवाइस ले रहा हूं कि जो शिक्षक भर्ती में गरीब लोगों के पैसे गए, सरकारी नौकरी में गरीबों के पैसे गए, और जिनका पक्का मिलता है कि हां इससे पैसा गया है, तो जो 3,000 करोड़ रुपए इनके अटैच किए ना,
मैं इन गरीबों को वापस करवाऊंगा। बेचारा टीचर की नौकरी के पैसा दिया, मैं उसको पैसा वापस करवाऊंगा। हमारे पास 10 साल की उपलब्धियों का रिपोर्ट कार्ड है। यही वजह है कि इंडी गठबंधन वाले मोदी की गारंटी से ही डरने लगे हैं। ये मोदी है जो गारंटी देता है, और वो है जो गाली देते हैं। साथियों, आपको 19 अप्रैल को निडर होकर अपने बूथ पर कमल छाप पर वोट डालना है। आपने भय पाबेन ना, पद्दो फूले वोट दिबेन।